स्वागत है आज के आपके इस वीडियो में। आज हमारे पास आया है वीवो का Y12 जिसकी हम चार्जिंग सॉकेट चेंज करेंगे। तो हम आपको पहले लगा के दिखाते हैं कि इसका चार्जिंग सॉकेट काम नहीं कर रहा है। ये देखिए, यह बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा है और अब हम इसका चेंज करेंगे चार्जिंग सॉकेट। तो सबसे पहले हम इसका सिम जैक निकालेंगे। और सिम जैक निकालने के बाद हम इसका पीछे का ढक्कन निकालेंगे। पीछे का ढक्कन आराम से निकालना है ताकि कोई नुकसान ना हो। और अब हम इसका फिंगर वाला हटा देंगे ताकि ये जब हम काम करें तो टूट ना जाए। ये हमने इसका निकाल दिया है फिंगरप्रिंट और ये हमने इसको अलग रख दिया। और अब हम इसका जो नीचे का हिस्सा है जहाँ पर चार्जिंग पीसीबी लगी होती है, अब हम उसको निकालेंगे। सबसे पहले उसके सारे स्क्रू है जितने भी, वो सब आराम से निकालेंगे। तो देखिए, हमने इसके निकाल लिए स्क्रू सारे। अब हम इसको चार्जिंग पीसीबी को निकालेंगे। पहले हम रिंगर को निकालेंगे। ये हमने रिंगर निकाल लिया। और अब हम इसका जो कनेक्टर वगैरह उनको हटा के चार्जिंग पीसीबी को आराम से निकाल लेंगे। इसको बड़े ही ध्यान से निकालना होता है। तो दोस्तों, ये देखिए, हमारी ये है चार्जिंग पीसीबी और ये है चार्जिंग पिन। तो अब हम इसे चेंज करेंगे। तो ये हमने इसकी दूसरी चार्जिंग जैक निकाल लिया। अब हम इस चार्जिंग जैक को यहाँ से हटाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हमने इसका पुराना वाला जैक निकाल लिया है और अब हम इसे हीट देके नया वाला जैक इसमें इंस्टॉल करेंगे। जैसे कि दोस्तों, हमने इसमें नए इंस्टॉल कर लिए है चार्जिंग जैक। अब हम इसे पेस्ट द्वारा इसे थोड़ा सा टाइट करेंगे ताकि ये अच्छे से लग जाए और फिर उखड़े ना। ये हमने इसे अच्छे से कवर कर दिया है पेस्ट से। और अब हम इसे पीछे से इसके जो कनेक्शन है वो फिट कर देंगे ताकि ये खराब ना हो। तो दोस्तों, ये हमने इसमें लगा दिया है और अब हम इसे वापस से इंस्टॉल करेंगे और देखेंगे कि हमारा जैक सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है।
आराम से इसको वापस से लगा देंगे। और ये हमने इसका पीछे का सारा हिस्सा कवर अप कर दिया। और अब हम इसमें चार्जिंग रीड लगा के इसको चेक करेंगे कि ये चार्जिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये चार्जिंग हो रहा है। और ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि सबसे पहले हम हमारे जो वीडियो आपके पास पहुंच सके।